Hello, dear friends. Jai Hind, Jai Bharat. I welcome you all to my YouTube channel. Today, in this video, I will tell you about computer's mouse and I will cover how to hold a mouse, different types of mouse, and functions of mouse. Up till now, we have read about computer, uses of a computer, parts of a computer, and working of a computer. नमस्कार मित्रों, जय हिंद, जय भारत। आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कंप्यूटर के माउस के बारे में। मैं कवर करूँगा कि माउस को पकड़ते कैसे हैं या उसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, डिफरेंट टाइप्स के माउस कौन से होते हैं और माउस के फंक्शंस क्या हैं। अभी तक हमने पिछले वीडियोस में जाना कंप्यूटर के बारे में, यूजेस ऑफ अ कंप्यूटर के बारे में, पार्ट्स ऑफ अ कंप्यूटर के बारे में और वर्किंग ऑफ अ कंप्यूटर के बारे में। नाउ लेट्स स्टार्ट टुडेज वीडियो ऑन कंप्यूटर्स माउस। Mouse is also called pointing device because it points and select objects on the screen of the computer. It is an input device. It has a long wire or Bluetooth dongle which is connected to the CPU. Mouse is also used for playing computer games and drawing. माउस को पॉइंटिंग डिवाइस भी कहा जाता है क्योंकि माउस पॉइंट करता है और ऑब्जेक्ट्स जो कि कंप्यूटर की स्क्रीन पर होते हैं उन्हें सेलेक्ट करता है। माउस एक इनपुट डिवाइस है। माउस का लंबा तार होता है या फिर ब्लूटूथ डोंगल होता है जो कि सीपीयू से जुड़ा होता है। माउस का इस्तेमाल कंप्यूटर गेम्स खेलने के लिए और ड्राइंग बनाने के लिए होता है। नाउ इफ आई टॉक अबाउट पार्ट्स ऑफ अ माउस, देन दिस व्हील लाइक स्ट्रक्चर, इट इज कॉल्ड स्क्रोल और सेंट्रल व्हील. It helps us to move the cursor up and down on the monitor. This button is right button. It helps us to perform some quick tasks with the objects on the monitor. This button is left button. It is used for selecting and clicking the object on the monitor. This is wire. It connects the mouse to the CPU of the computer. अब अगर पार्ट्स ऑफ माउस के बारे में बात की जाए तो ये छोटे से पहिए जैसा, इसको बोलते हैं स्क्रोल। इसका इस्तेमाल कर्सर को ऊपर और नीचे मूव करने के आता है। ये राइट साइड में होता है राइट बटन। राइट बटन कुछ जल्दी से काम करने के लिए स्क्रीन पर इस्तेमाल होता है। ये इस तरफ है लेफ्ट बटन। इसका इस्तेमाल मॉनिटर पे जो ऑब्जेक्ट दिख रहा होता है उसको सेलेक्ट करने और क्लिक करने के लिए होता है। ये है तार। ये तार माउस को कंप्यूटर के सीपीयू से जोड़ता है। द वेरी स्मॉल मूविंग एरो विजिबल ऑन द मॉनिटर इज कॉल्ड अ पॉइंटर। एक बहुत छोटा सा एरो जो कि मॉनिटर पर दिख रहा होता है आप लोगों को, उसको पॉइंटर कहा जाता है। जैसे कि
मैं अभी जो जो चीज़ पढ़ रहा हूँ उसके आसपास एक एरो है, दैट इज अ पॉइंटर। द माउस is always kept on a mouse pad, which helps in its smooth and better movement. On the basis of number and types of buttons, there are different types of mouse available in the market, such as 2 mouse button, 3 mouse button and scroll mouse. माउस का इस्तेमाल माउस पैड के ऊपर रखकर हमेशा करना चाहिए। इससे बहुत ही स्मूथ और अच्छी मूवमेंट होती है माउस की। अगर डिफरेंट टाइप्स ऑफ माउस के बारे में बात की जाए तो ऑन द बेसिस ऑफ नंबर एंड टाइप्स ऑफ बटन्स मार्केट में बहुत सारे माउस अवेलेबल हैं, जैसे 2 माउस बटन, 3 माउस बटन और स्क्रोल माउस। 2 mouse button contains 2 buttons, left and right button, whereas 3 mouse button contains 3 buttons, left button, right button and middle button. And scroll mouse, it contains 2 buttons and a wheel in place of middle button. The scroll wheel helps to move the page up and down. Nowadays, scroll mouse is mostly used. अगर 2 माउस बटन के बारे में बात की जाए तो इसमें 2 बटन होते हैं, लेफ्ट बटन और राइट बटन। और अगर 3 माउस बटन के बारे में बात की जाए तो इसमें 3 बटन होते हैं, लेफ्ट, राइट और मिडल। और अगर स्क्रोल माउस की बात की जाए तो इसमें 2 बटन और एक स्क्रोल व्हील होता है बीच में। इस स्क्रोल व्हील का इस्तेमाल पेज को ऊपर और नीचे करने के काम में आता है। आजकल स्क्रोल माउस ही ज्यादातर यूज होता है। होल्डिंग अ माउस। फॉर होल्डिंग अ माउस, प्लेस योर palm on the base of a mouse. Place middle finger on the right mouse button. Place index finger on the left mouse button and use your thumb to support and hold the mouse. Here in this picture you can see how we must hold a mouse. अब अगर माउस को पकड़ने की बात की जाए तो सबसे पहले हथेली को माउस के बेस पर रख दीजिए। मिडल फिंगर को हमेशा हमें राइट माउस बटन पे रखना चाहिए और इंडेक्स फिंगर को लेफ्ट माउस बटन पे। और अंगूठे का इस्तेमाल सपोर्ट और माउस को पकड़ने के लिए होता है। नाउ if I talk about different types of mouse, then they are trackball mouse. Trackball mouse contains a ball on its upper side which is called a trackball. This ball enables us to move the cursor on the screen just like scroll button. Second type of mouse is ball mouse. It contains a ball inside it. The movement of this ball means the movement of cursor on the screen. The ball can be seen by turning the mouse upside down. But these ball mouse are not used nowadays. अब अगर डिफरेंट टाइप्स ऑफ माउस के बारे में बात की जाए तो सबसे पहला आता है ट्रैक बॉल माउस। ट्रैक बॉल माउस में ऊपर की तरफ एक बॉल दी होती है। इस बॉल को ट्रैक बॉल कहते हैं। इस बॉल की मदद से कर्सर को स्क्रीन पर मूव कर सकते हैं। दूसरे प्रकार का माउस होता है बॉल माउस। बॉल माउस में एक बहुत छोटी सी बॉल होती है और इस बॉल के मूवमेंट का मतलब होता है स्क्रीन के ऊपर कर्सर का मूवमेंट। बॉल को आप इजीली माउस को उल्टा करके देख सकते हैं,
लेकिन बॉल माउस आजकल ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होते। थर्ड टाइप ऑफ माउस इज ऑप्टिकल माउस। इट हैज़ अ लुक ऑफ अ scroll mouse, but it uses light in place of the ball to move the cursor on the screen. अगले टाइप का माउस होता है ऑप्टिकल माउस। ये दिखने में बिल्कुल स्क्रोल माउस जैसा होता है, लेकिन इसमें बॉल नहीं होती। बॉल की जगह पे लाइट या फिर सेंसर्स बोल सकते हैं हम उन्हें, लगे होते हैं और उन सेंसर्स या लाइट की मदद से स्क्रीन पर कर्सर मूव करता है। Functions of mouse. Pressing and releasing the mouse button is called clicking. The left button is used for left clicking and the right button is used for right clicking. Left clicking means gently pressing and releasing the left mouse button. Index finger is used for left clicking. And right clicking means to press and release the right button of the mouse. Middle finger is used for right clicking. अब अगर functions of a mouse के बारे में बात की जाए तो माउस के बटन को आराम से दबाकर छोड़ देने को क्लिकिंग कहा जाता है। लेफ्ट बटन लेफ्ट क्लिकिंग के काम आता है और राइट बटन राइट क्लिकिंग के। अब अगर लेफ्ट क्लिक की बात की जाए, इसका मतलब होता है लेफ्ट माउस बटन को बहुत ही आराम से दबाकर छोड़ देना और इसके लिए इंडेक्स फिंगर का इस्तेमाल होता है। जबकि राइट क्लिक के लिए हम मिडल फिंगर का इस्तेमाल करते हैं और इसका मतलब होता है राइट बटन को बहुत ही आराम से दबाकर छोड़ देना। There are two different types of clicks. First one is single click and second one is double click. Single click means to press and release the mouse button once. A single click selects one object on the monitor, whereas double click means to press and release the mouse button twice quickly. And dragging is used to move an item from one place to another on the monitor. क्लिकिंग भी दो प्रकार की होती है, सिंगल क्लिक और एक डबल क्लिक। सिंगल क्लिक का मतलब है माउस के बटन को केवल एक बार बहुत आराम से दबाकर छोड़ देना। सिंगल क्लिक किसी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के काम आता है मॉनिटर पर, जबकि डबल क्लिक का मतलब होता है माउस के बटन को दो बार जल्दी जल्दी दबाकर छोड़ना। तीसरी चीज आती है ड्रैगिंग। ड्रैगिंग मतलब किसी आइटम को स्क्रीन पर एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना, इसको ड्रैगिंग कहा जाता है। That's it in this video. In my next video, I will tell you about computers, keyboard. Up till then, keep watching other videos on my YouTube channel. जय हिंद, जय भारत।